हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज़ प्रीति। आप देख रहे हैं एग्जाम ट्रेंड यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज हम लोग डिस्कस करेंगे 26 जुलाई से लेकर के 28 जुलाई तक के करंट अफेयर। आप लोग को थोड़ा ऑड लग रहा होगा कि हाँ 3 ही दिन का, हाँ क्योंकि थोड़ा सा टॉपिक जो है कुछ ज़्यादा है इसमें पढ़ने लायक, तो जल्दी जल्दी पढ़ाने के चक्कर में मैं उससे बेकार नहीं करना चाहती, मैं आराम से पढ़ाना चाहती हूँ, इसलिए कि आपको भी अच्छे से समझ में आए और मैं भी आपको अच्छे से समझा पाऊँ। तो आज हम लोग सिर्फ 3 दिनों का करंट अफेयर देखेंगे और कल हम लोग देखेंगे 29 से लेकर के 31 जुलाई, और उसके बाद हम लोग 5 डेज वाला। देखिए, जब भी करंट अफेयर ज़्यादा होंगे तो हम लोग उसको छोटे छोटे वीडियोज़ में कवर करेंगे। ठीक है, आइए हम लोग शुरू करते हैं टॉपिक को। इसके पहले के वीडियोस अपलोड कर दिए गए हैं, ठीक है, तो अगर आप लोग वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप लोग प्लेलिस्ट में जा करके देख लें। देखिए, करंट एक ऐसा मुद्दा है ना, करंट अफेयर, जिसको सबको देखना है। अगर आप पढ़ लिख रहे हैं तो भी, अगर आपको एग्ज़ाम देना है, नहीं देना है तो भी आप ये देखिए, मम्मी पापा लोग को कितना पढ़ना है, उनको जाना है एग्ज़ाम देने, पीसीएस का आईएएस का एग्ज़ाम उनको देना है। फिर भी आपने देखा होगा कि सब लोग करंट अफेयर पढ़ते हैं। करंट अफेयर में पता है पढ़ने से क्या होता है कि आप जान रहे हैं कि आपके देश में, आपके ज़िले में, आपके गांव में क्या चल रहा है, या इंटरनेशनल लेवल पे क्या चीज़ें चल रही हैं। तो आपको इससे अवेयर, हमेशा अवेयर रहना चाहिए। ठीक है, तो आइए हम लोग शुरू करते हैं। हमारा आज का पहला टॉपिक है कि वैश्विक दिव्यांगता सम्मेलन 2018 कब हुआ। तो यह हुआ है 24 जुलाई 2018 को लंदन में। कहाँ हुआ है? 24 जुलाई 2018 को वैश्विक दिव्यांगता सम्मेलन हुआ है। दिव्यांगता, आपको पता है कि दिव्यांग, अब क्या कहते हैं, जो भी विकलांग लोग हैं अब उन्हें विकलांग नहीं, क्या कहते हैं, दिव्यांग कहते हैं। ठीक है, इसलिए इसे क्या बोला गया है? वैश्विक दिव्यांगता सम्मेलन। क्वेश्चन क्या इंपॉर्टेंट है इसमें? इंपॉर्टेंट ये है कि भारत की तरफ से किसने पार्टिसिपेट किया इस सम्मेलन में। तो केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री थावर चंद गहलोत। इस सम्मेलन में किसने भाग लिया था? थावर चंद गहलोत ने। यह सम्मेलन बेसिकली रखा गया था दिव्यांगों के सशक्तिकरण के लिए, उन्हें अब बताने के लिए कि नहीं वो मजबूत है। ठीक है, हमारे शरीर का कोई एक अंग ना होने से ऐसा नहीं कि हम कमजोर हैं। इंसान की पावर जो होती है वो हमेशा उसके माइंड में होती है, याद रखिएगा। जितनी ज़्यादा आपकी विल पावर जितनी ज़्यादा अच्छी है, आप कुछ भी कर सकते हो, जो आप लाइफ में करना चाहते हो हर वो काम कर सकते हो। पता है सिर्फ किस बेस पे? अपने विल पावर के बेस पे। ठीक है, बात करते हैं अगर हम लोग, लंदन ब्रिटेन की राजधानी है, ठीक है, और किस नदी के किनारे है? थेम्स नदी के किनारे। अगला प्रश्न है हमारा, आर्थिक भगोड़ा बिल संसद में पास हो चुका है। ठीक है, आर्थिक भगोड़ा बिल संसद में पास हो गया। आपको पता है कि बहुत से बड़े बड़े ऐसे बिजनेसमैन हैं जो भारत में आते हैं, कंपनी खोलते हैं और उसके बाद क्या करते हैं, पैसा लेके विदेश में भाग जाते हैं और हम उन पर कोई कार्रवाई नहीं कर सकते। तो यह बिल पास होने से क्या हो जाएगा, हम उन पर कार्रवाई कर सकेंगे और ये चीज़ें खत्म हो जाएंगी। मतलब लोग ये सोचना बन गए, हाँ हम कंपनी खोलेंगे, लोगों का पैसा लूटेंगे और लेके विदेश भाग जाएंगे। इसके लिए स्पेशल कोर्ट्स भी बनाए जाएंगे। ठीक है, और करीब बनने के बाद कुछ नहीं तो 100 से ज़्यादा मामले निपटाए जाएंगे, क्योंकि जो कि अभी हैं, आर्थिक भगौड़े लोग हैं इतने। नेक्स्ट बात करते हैं, 1 अप्रैल 2020 से BS6 वाहनों की ही सिर्फ बिक्री होगी। मतलब कि BS5 तक स्टेज के जितने भी वाहन हैं उन सभी को बंद कर दिया जाएगा, प्रतिबंध लगा दिया जाएगा। अब 1 अप्रैल 2020 से सिर्फ BS6 वाहनों की बिक्री होगी। BS6 का मतलब क्या है? भारत स्टेज 6 वाहन कितना प्रदूषण स्तर फैलाते हैं, ठीक है, उसके लिए एक स्केल है जो कि कब बना था? 2000 में। अब ये जो लास्ट में नंबर है ना, ये नंबर जितना ज़्यादा बढ़ेगा पोल्यूशन उतना कम रहेगा। मतलब जैसे BS4 ज़्यादा पोल्यूशन करता था, BS5 उससे कम पोल्यूशन, BS6 उससे कम। तो जितना हाई नंबर होगा पोल्यूशन उतना कम होगा। नेक्स्ट बात करते हैं, किस माह को राष्ट्रीय पोषण माह के रूप में मनाया जाएगा। तो यह मनाया जाएगा सितंबर महीने को राष्ट्रीय पोषण माह के रूप में मनाया जाएगा। यह कुपोषण के खिलाफ एक लड़ाई है, ठीक है, जिसकी शुरुआत किया है महिला और बाल विकास मंत्रालय ने। सही पोषण देश रोशन, ठीक है, इसके लिए, सही पोषण और देश रोशन के लिए इसकी जागरूकता फैलाने के रिंगटोन और कॉलर टोन भी बनाए जाते हैं। अगर हम लोग बात करें महिला और बाल विकास मंत्रालय के मंत्री कौन है, तो मेनका गांधी संभालती हैं महिला और बाल विकास मंत्रालय।
अगला है हमारा 10वां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2018 कहाँ होगा? तो यह होगा जोहान्सबर्ग, दक्षिण अफ्रीका। यह 3 दिवसीय सम्मेलन है जो 25 जुलाई, 26 जुलाई और 27 जुलाई, ठीक है, 3 दिवसीय सम्मेलन है। अगर हम लोग बात करें इसका सब्जेक्ट क्या है, तो इसका सब्जेक्ट है ब्रिक्स इन अफ्रीका, कोलैबोरेशन फॉर इंक्लूसिव ग्रोथ एंड शेयर्ड प्रॉस्पेरिटी इन द 4th इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन। ये है इसका सब्जेक्ट। तो इतना लंबा सब्जेक्ट तो आपसे पूछेगा नहीं, ठीक है। बात करते हैं अगर हम लोग की ब्रिक्स के मेंबर के बारे में बात करें, अगर हम लोग की ब्रिक्स में कुल कितने देश मेंबर हैं तो देख लेते हैं। देखिए, ब्राजील, रूस, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका। दक्षिण अफ्रीका सबसे बाद में जुड़ा इसमें 2010 में, इसके पहले सिर्फ 4 ही थे। तो इसे क्या कहते थे? ब्रिक कहते थे। और अब इसे क्या कहते हैं? ब्रिक्स। किन लोगों ने पार्टिसिपेट किया इस सम्मेलन में? तो देखिए, ब्राजील के राष्ट्रपति मिशेल तेमर, रूस के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन, भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग और दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति जैकब जुमा। ये हेड हैं। इन देशों के हेड कौन है? यही है, ठीक है। आइए अगले प्रश्न की बात करते हैं। हाल ही में रामचंद्र गुहा ने महात्मा गांधी पर कौन सी किताब लिखा? तो महात्मा गांधी पर रामचंद्र गुहा ने बहुत सी बुक्स लिखे हैं और हाल ही में उन्होंने बुक लिखा है गांधी द ईयर्स दैट चेंज द वर्ल्ड। गांधी द ईयर्स दैट चेंज द वर्ल्ड 1914 to 1948, नॉट 1918, जो कि मैंने गलती से लिख दिया है। यहाँ पे क्या होगा? 1914 to 1948, ठीक है। यह बहुत ही प्रसिद्ध इतिहासकार हैं। इन्हें पद्म विभूषण और साहित्य अकादमी पुरस्कार दोनों मिल चुका है। इनकी कुछ और भी पुस्तकें हैं जो इम्पोर्टेंट है, लाइक इंडिया आफ्टर गांधी और गांधी बिफोर इंडिया। ये इनकी 2 किताबें और हैं जो कि काफ़ी फेमस है। किताबों से रिलेटेड आपको एक वीडियो प्रोवाइड कर दिया गया है। अगर आपको जानना है कि इस 2018 में कौन कौन सी इंपॉर्टेंट किताबें किसने लिखा और किन किन बुक्स को अवार्ड मिला है, तो ये सब आप देख सकते हैं, ठीक है। प्लेलिस्ट में जाइए, मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट भी बना दिया है अवार्ड्स के लिए, और वो आपको करंट अफेयर की प्लेलिस्ट में मिल जाएगा या आप बुक्स एंड ऑथर की प्लेलिस्ट में देख लेंगे, ओके। आइए नेक्स्ट बात करते हैं। हाल ही में किस राज्य ने विधानसभा में मीडिया पर प्रतिबंध लगाया? तो कर्नाटक ने अपनी विधानसभा में मीडिया के प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया है। अगर हम लोग बात करें कर्नाटक के मुख्यमंत्री कौन है, तो HD कुमारस्वामी है और राजधानी बंगलुरु, ओके। नेक्स्ट बात करते हैं कि जर्मन ग्रैंड प्रिक्स लीग किसने जीता? जर्मन ग्रैंड प्रिक्स लीग किसने जीता? तो यह जीता है मर्सिडीज चलाने वाले लुइस हैमिल्टन ने। पहले स्थान पर आए हैं लुइस हैमिल्टन, दूसरे पे हैं वॉल्टेरी बोटास, ये भी मर्सिडीज चलाते हैं, और तीसरे हैं किमी रायकोनन। कौन है? किमी रायकोनन, जो कि फरारी के ड्राइवर हैं। समग्र शिक्षा योजना कब शुरू की गई? तो आपको पता है 2018-19 के बजट में इसके बारे में बात किया गया था। समग्र शिक्षा योजना है, इसमें क्या किया गया है? शिशु से लेकर के कक्षा 12 तक बिना किसी वर्गीकरण के यह योजना चलाई गई है, ठीक है, विकास के लिए। और इस योजना में क्या क्या चीजें हैं, हम लोग योजना पे जो वीडियो पढ़ेंगे उसमें हम लोग इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो यह कब शुरू की गई? 24 मई 2018 को HRD मंत्रालय, महिला और बाल विकास मंत्रालय के मंत्री हैं प्रकाश जावड़ेकर, इनके द्वारा इस योजना की शुरुआत की गई। आपको पता है इसके पहले योजनाएं चल रही थी, सर्व शिक्षा अभियान, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान और शिक्षक शिक्षा, इन तीनों को इस योजना में शामिल कर दिया गया है, ठीक है। 1 अप्रैल 2018 से लेकर के 31 मार्च 2020 तक के लिए 75,000 करोड़ रुपए आवंटित किए जाएंगे। अच्छा, मैं आप लोगों से एक क्वेश्चन करना चाहूंगी। मैं भी आप लोगों को पढ़ाती हूँ, लेकिन आपको लगता है कि जो बजट रिलीज होता है, जैसे आपको लग रहा है कि इस योजना के लिए ये जो बजट रिलीज हुआ है 75,000 करोड़ रुपए, अगर मैं आपसे इंस्टेंटली पूछ लूँ कि हाँ इसमें कितने जीरो है, तो आप बता नहीं पाओगे, ठीक है। इतनी ज़्यादा पैसे रिलीज किए जाते हैं विकास के लिए, ठीक है। और वो पैसे किसके हैं? वो हमारे ही हैं, जो हम लोग टैक्स भरते हैं वो हमारे ही पैसे हैं, और उनको हमारे ऊपर ही खर्च करने के लिए रिलीज किया जाता है। लेकिन क्या ये पैसे अगर इतने विकास पे खर्च किए जाएंगे तो आपको कहीं डेवलपमेंट दिखता है कि हाँ हमारे जो एजुकेशन सेक्टर है उसमें ये डेवलपमेंट हो रहा है, कक्षा शिशु से लेकर के कक्षा 12 तक के बच्चों के लिए? इन सब चीज़ों के बारे में मतलब आप लोग थोड़ा सा सोचा करिए, और मुझे भी सोचना होगा क्योंकि हम ही लोग हैं यूथ।
हम ही देश को बदल सकते हैं, कोई और नहीं बदल सकता। सबसे बड़ी पावर होती है यूथ पावर। तो पहले खुद को बदलो और फिर देश को बदलो। हमें डेवलपमेंट करना है अपने लिए, अपने आने वाली पीढ़ी के लिए। अब वो सिस्टम गया कि हाँ बस घूस खाओ और घूस दो, इन सब चीज़ों को आप लोग अपने मन से एकदम निकाल दीजिए और इन सब चीज़ों के लिए जागरूक रहा करिए थोड़ा सा। हाँ यार, योजना है, 75,000 करोड़ की योजना है, कोई चेंजेस दिख रहा है? पता है, जब भी मैंने आपको सरकारी योजनाओं का 4 पार्ट पढ़ाया है, पहला पार्ट जब मैं आपको पढ़ा रही थी ना तो मुझे लगा हाँ यार योजनाएं हैं, पढ़ा दूं, एग्जाम में आएगा। फिर पढ़ाते पढ़ाते जब मैंने आपको एक यूपी स्पेशल के लिए पढ़ाया, यूपी स्पेशल की जितनी भी सरकारी योजनाएं हैं, मैंने उसमें उन सब चीज़ों को डिस्कस किया है। पर्सनली आप सोच भी नहीं सकते, जब मैं उसको लिख रही थी, उसको पढ़ रही थी, तो मुझे इतना ज़्यादा मतलब गुस्सा आ रहा था अंदर से, यार इतने इतने पैसे आ रहे हैं, गवर्नमेंट बोल रही इतनी नौकरियां निकल रही हैं, कहाँ है सब? अगर इतनी नौकरियां निकल रही हैं तो नौकरी मिल क्यों नहीं रही किसी को? क्यों इतने ज़्यादा लोग बेरोजगार हैं? ठीक है, बेरोजगारी पता है किसको जन्म देती है? अशिक्षा को जन्म देती है, और अशिक्षा विकास को रोक देता है। अशिक्षित लोग क्या करते हैं? विकास नहीं होने देते हैं। शिक्षा बहुत जरूरी है। सिर्फ नौकरी के लिए पढ़ाई मत करिए, पढ़ाई करिए क्योंकि आपको ज्ञान होगा। हम लोग ज्यादातर लोग, हम में से ज्यादातर लोग सिर्फ इसलिए पढ़ते हैं कि हमें नौकरी मिल जाए। मैं भी इसीलिए पढ़ रही थी कि सिर्फ नौकरी मिल जाए, लेकिन पता है अब लगता है ना कि पढ़ाई बहुत जरूरी है। सिर्फ नौकरी के लिए नहीं पढ़नी चाहिए, उसको समझना चाहिए। जो भी हम पढ़ रहे हैं उसे समझना चाहिए, ये नहीं कि सिर्फ याद कर ले। जब हम किसी चीज को समझेंगे तो ऑटोमेटिकली वो हमें याद हो जाएगा। ठीक है, वैसे काफी लोगों का तो कीमती वक्त जाया हो गया होगा मेरे इस लेक्चर के चक्कर में, तो आप लोग वीडियो भगा दिया करिए। जब ऐसा कुछ आया ना तो 2-3 मिनट भगा दिया करिए। आइए बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट टॉपिक के बारे में। सांसद आदर्श ग्राम योजना जो कि शुरू की गई थी 11 अक्टूबर 2014 को। इसमें बताया गया था कि संसद सदस्यों द्वारा अपनाए गए सभी गांवों को मुफ्त वाईफाई सेवाएं मुहैया करवाई जाएंगी। तो अगर आपसे पूछ ले सांसद आदर्श ग्राम योजना के तहत क्या चीजें हैं, तो यही है मुफ्त वाईफाई सेवा देना। अगला है हमारा अटल नवाचार मिशन और माई गाँव ने मिल गठबंधन करके एक नया प्लेटफॉर्म बनाया है, इनोवेट इंडिया प्लेटफॉर्म, 26 जून को। ठीक है, इनका गठबंधन क्या है? इनोवेट इंडिया प्लेटफॉर्म। और ये देखिए अटल नवाचार मिशन किसके द्वारा एग्जीक्यूट किया जा रहा है? तो श्री आर रमणन द्वारा, और माई गॉव के सीईओ हैं श्री अरविंद गुप्ता। वैसे मैं सही से बताऊँ, मुझे योजना पढ़ाने का कभी मन नहीं करता है। उसका रीज़न है कि जब भी पढ़ाने लगती हूँ ना तो बहुत डिस्टर्ब हो जाती हूँ, उसके पीछे क्या हो रहा है ना वो सोच के। योजना पढ़ाने में प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम ये है कि वो एग्जीक्यूट नहीं हो रहा है प्रॉपर तरीके से, और हमारा ही पैसा हम ही लोग पे कर रहे हैं, हमारे ही मॉम डैड पे कर रहे हैं, और कितना हमारे ऊपर खर्च किया जा रहा है गवर्नमेंट के द्वारा। बस इसकी वजह से प्रॉब्लम्स होती हैं। फिलहाल आते हैं हम लोग, चलिए आजकल करंट में ऐसे ऐसे क्वेश्चन ही मिल रहे हैं कि लेक्चर देना ही पड़ जा रहा है। आइए देखिए अगला टॉपिक भी वही आ गया है। आप लोग कहेंगे मैम आज एकदम फ्रस्ट्रेट हो चुकी लग रहा है। हाँ है कुछ ऐसा ही। आइए शुरू करते हैं। अर्थ ओवरशूट डे 2018 कब मनाया गया? मनाया जाता है, देखिए मनाया गया है, इस बार यह मनाया गया है 1 अगस्त को, जबकि पिछली बार मनाया गया था 2 अगस्त को। बेसिकली ये है क्या? तो देखिए जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ। आपकी फैमिली है, आपने अपनी फैमिली में 1 साल का संसाधन ला के रख लिया, तेल साबुन खाने पीने का सब सामान, ठीक है, पेट्रोल डीजल सब ला के रख लिया। ठीक है, ये है आपके संसाधन जो आपको जीने के लिए जरूरी हैं। और उसके बाद आपने क्या किया कि 1 साल के संसाधन को 6 महीने में ही खत्म कर दिया। तो वो जो छठा महीने में जिस दिन आप उसको खत्म कर लेंगे ना, उसी दिन हम लोग क्या मनाएंगे? अर्थ ओवरशूट डे। हम लोग नहीं मनाएंगे, ये मनाया जाता है पूरे विश्व में मनाया जाता है अर्थ ओवरशूट डे, और इस बार यह मनाया गया है 1 अगस्त को। अब यहाँ पे अगली लाइन हम लोग पढ़ते हैं कि पृथ्वी साल भर में जितने संसाधन पैदा करती है उसको महज 7 महीनों में इसका उपयोग कर लिया गया। मतलब हम लोग जुलाई तक इसका उपयोग कर चुके हैं। हमारे साल भर में जितने संसाधन हैं उसका उपयोग हम लोगों ने जुलाई। अब क्या करेंगे? अब हम लोग करेंगे प्रकृति का दोहन। ठीक है, तो आपको धीरे धीरे समझ में आएगा कि हाँ किस तरीके से प्रकृति का दोहन हो रहा है, क्यों इतने संसाधनों की कमी हो जाएगी, वो बाद में समझ में। जैसे लोग कहते हैं बिजली बचाओ पानी बचाओ, बचा कौन रहा है? सब लोग वेस्ट कर रहे हैं। बात पता तो चलता है ना बुंदेलखंड के लोगों को, जब उन्हें पानी नहीं मिलता है। हमारे पास हर चीज़ एक्स्ट्रा है तो हम लोग तो वेस्ट करना ही है। हमें उसको चेंज हम ही लोग कर सकते हैं, क्योंकि हर घर में बच्चे हैं
बच्चों को पढ़ने के लिए माँ बाप बाहर भेजे हैं, और अगर हम लोग बाहर आके पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं तो हमें सिर्फ पढ़ के नौकरी नहीं लेना है, हमें अपने घर पे जो चीज़ें हो रही हैं, जो गलत हो रही हैं, पढ़ हम रहे हैं ना, मॉम डैड हमें पढ़ा रहे हैं। अगर वो इतना पढ़े लिखे होते तो वो खुद इस चीज़ को चेंज कर देते। हमें पढ़ा रहे हैं तो हमें उन चीज़ों को रियलाइज़ कराना चाहिए अपने आसपास के लोगों को कि हाँ ये सही है, ये गलत है। वैसे जब आप रियलाइज कराने जाएंगे ना तो लोग आपको पागल ही कहेंगे, देखो ज़्यादा पढ़ लिख लिया, देखो यही तो कलेक्टर बन गया है। ठीक है, तो बन जाइए, बोलने दीजिए उन्हें जो बोलते हैं। जैसे कि बात करें अगर हम लोग, तो 1997 में जब ये दिवस मनाया गया था तो ये पड़ा था 30 सितंबर को। कब पड़ा था? 30 सितंबर को। मतलब तब भी हम लोग सितंबर तक, एक साल का संसाधन हमने कब तक खत्म किया था? सितंबर तक। और 2017 में हमने 2 अगस्त तक इसका। और अब यह जो रिपोर्ट दी जाती है तो यह ग्लोबल फुटप्रिंट नेटवर्क के द्वारा, जो कि प्राकृतिक संसाधनों के द्वारा यह रिपोर्ट देता है, वो तय करता है कि हाँ कहाँ हम लोग अपने संसाधन कब यूज कर रहे हैं। यह कैलिफोर्निया यूएसए में है। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारा 19वां कारगिल विजय दिवस कब मनाया गया? तो यह मनाया गया है 26 जुलाई 2018 को। कब मनाया गया? 26 जुलाई 2018 को। नेक्स्ट बात करते हैं, पश्चिम बंगाल विधानसभा में पश्चिम बंगाल का नाम बदलने का प्रस्ताव पारित हो चुका है, और पश्चिम बंगाल का नाम क्या रखा जाएगा? बांग्ला। राजधानी कोलकाता, सीएम ममता बनर्जी। और अब यह प्रस्ताव विधानसभा में पारित होने के बाद भेजा गया है गृह मंत्रालय में। नेक्स्ट, देश का पहला ऑन विमेन होटल, देश का पहला ऑल विमेन होटल कहाँ पर है? तो यह केरल में है। इसका नाम है हॉस्टेस। इसका नाम क्या है? हॉस्टेस। और अगर हम लोग बात करें इसका उद्घाटन किसने किया, तो कदंकपल्ली सुरेंद्रम, जो कि केरल के पर्यटन मंत्री हैं, और अगले 6 महीने में इसे चालू कर दिया जाएगा। केरल की राजधानी है तिरुवनंतपुरम, और यहाँ के सीएम हैं पिनरई विजयन। जैसे हम लोग पढ़ते हैं ना, पूर्णतः महिलाओं द्वारा संचालित रेलवे स्टेशन। नेक्स्ट बात करते हैं, 12वीं आर्मी 2017-18 ने इंटरनेशनल प्लेयर ऑफ द ईयर किसे चुना? तो चुना गया है विराट कोहली को। 12वीं आर्मी जो है ये अंग्रेजी क्रिकेट समर्थकों का एक प्रशंसक क्लब है, जो कि कहाँ पर है? इंग्लैंड में। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, मिशन सत्यनिष्ठा किससे संबंधित है? तो दोस्तों इसका संबंध है रेलवे से। रेलवे कर्मचारियों को भ्रष्टाचार मुक्त नैतिक आचरण के लिए प्रोत्साहित करने के लिए इस योजना का शुरुआत किया गया है रेल मंत्री पीयूष गोयल द्वारा। ठीक है, जिसका उद्घाटन किसने किया? रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष अश्विनी लोहानी ने। और इस कार्यक्रम को शुरू किसने किया? रेल मंत्री पीयूष गोयल ने। देश का पहला पी नल फेनोटाइप ब्लड ग्रुप वाला व्यक्ति कहाँ है? तो यह कर्नाटक में पाया गया, जो कि यह एक रेयर ब्लड ग्रुप है। इसके बारे में हम लोग डिटेल में देखेंगे एक स्पेशल वीडियो बना के। ठीक है, यह रेयर ब्लड ग्रुप है पीपी या पी नल फेनोटाइप। नेक्स्ट बात करते हैं, देश की सबसे बड़ी टेलीकॉम कंपनी कौन बन गई? तो वोडाफोन आइडिया, क्योंकि आइडिया मर्ज हो गई आके किसमें? वोडाफोन में। और अब वोडाफोन आइडिया लिमिटेड देश की सबसे बड़ी टेलीकॉम कंपनी बन गई। नेक्स्ट बात करते हैं फॉर्चून की 40 युवा प्रतिभाशाली लोगों की सूची में कितने भारतीय मूल के लोग हैं? देखिए लिखना पड़ रहा है भारतीय मूल के लोग। ओके, अब इसमें 4 लोग हैं, पढ़ लेते हैं कौन कौन है। तो देखिए 4th नंबर पर है दिव्या सूर्यदेवरा। कौन है? दिव्या सूर्यदेवरा, जो कि जनरल मोटर्स की सीईओ है। नेक्स्ट है 14th नंबर पे अंजलि सूद, और ये वीमेओ की सीईओ हैं। 24th नंबर पर है बैजू भट्ट, जो कि रॉबिनहुड के सह संस्थापक और सह सीईओ हैं। और 32वें नंबर पर हैं अनु दुग्गल, ये महिला संस्थापक निधि की संस्थापक साथी हैं। ये सब 40 युवा प्रतिभाशाली लोगों की सूची में भारतीय मूल के लोग हैं। भारतीय मूल के लोगों को तो हमने पढ़ लिया, और अब हमें पढ़ना है कि पहले स्थान पर कौन है। तो देखते हैं, पहले स्थान पर हैं केविन सिस्ट्रॉम, जो कि इंस्टाग्राम के सह संस्थापक और सीईओ हैं। इंस्टाग्राम तो सबको पता होगा। और नेक्स्ट है हमारे मार्क जुकरबर्ग, जो कि फेसबुक के संस्थापक हैं। ओके, आइए नेक्स्ट बात करते हैं रैमन मैग्सेसे पुरस्कार 2018 की। तो यह पुरस्कार दिया गया है 2 भारतीय, इसमें शामिल है डॉक्टर भरत वाटवानी और सोनम वांगचुक। कौन कौन शामिल है? डॉक्टर भरत वाटवानी और सोनल वांगचुक।
किस लिए मिला है इन्हें? देखिए, जो भरत वाटवानी है ये एक मनोचिकित्सक हैं और ये करते क्या है, सड़क पर रहने वाले मानसिक रूप से बीमार लोगों के इलाज के लिए काम करते हैं। और जो सोनम वांगचुक हैं, ये लद्दाख में शिक्षा क्षेत्र में उनके कार्यों के लिए इन्हें जाना जाता है, शिक्षा के क्षेत्र में ये काम कर रही हैं। ठीक है, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार की स्थापना 1958 में हुई थी, याद रखिएगा इसे। अगला हमारा संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण पुरस्कार किस हवाई अड्डे को दिया गया है? तो यह दिया गया है कोच्चि हवाई अड्डे को। किसे दिया गया है? संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कोच्चि हवाई अड्डे को दिया गया है। इसे चैंपियन ऑफ अर्थ का अवार्ड दिया गया है। किस लिए? दुनिया का पहला हवाई अड्डा है जो पूर्णतः सौर ऊर्जा से संचालित है। ठीक है, यहाँ का पर्यावरण स्तर बहुत अच्छा है इसलिए। तो बात करते हैं यहाँ कहाँ पर है, तो यह केरल के एर्नाकुलम जिले में है। कहाँ पर है? कोच्चि हवाई अड्डा। कोच्चि एक बंदरगाह भी है, इसलिए बंदरगाह निकल गया। तो यह कहाँ पर है? केरल के एर्नाकुलम जिले में है। तो इसी के साथ फ्रेंड्स हमारा आज का करंट अफेयर समाप्त होता है। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू फ्रेंड्स, थैंक यू सो मच।